भूरा उन दोनों के साथ जाने ही वाला था कि तभी रीमा उसे आवाज लगाकर घोंसले के अंदर बुला लेती है। भूरे जी, जरा अंदर तो आइए। भूरा घोंसले के अंदर चला जाता है। अरे क्या हुआ रीमा, तुमने मुझे अंदर क्यों बुलाया? अरे, आप ये क्या कर रहे हो? एक तो पहले से ही हमारे जंगल में अनाज और पानी की कमी है और ऊपर से ये आ गए। अगर ये यहाँ पर घोंसला बनाएंगे तो अनाज और पानी की समस्या और बढ़ जाएगी। अरे हाँ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं, लेकिन अब मैं क्या करूं? आप एक काम करो, आप उन्हें नदी के दूसरे तरफ जाने को कहो। वो इलाका शिकारी पंछियों का है, वहाँ